मैं डॉक्टर जसवीर सिंह, भूतपूर्व प्रभारी चिकित्सा अधिकारी, राजकीय आयुर्वेदिक चिकित्सालय उत्तर प्रदेश सरकार, अपने चैनल तन की बात में आपका स्वागत करता हूं। रेस्पिरेटरी डिजीज़ में आज का हमारा टॉपिक है हिचकी। इसको हिक्कप कहते हैं और संस्कृत में हिक्का कहते हैं। हिचकी जो है श्वास की नली और डायफ्राम की ऐंठन से पैदा होती है। डायफ्राम एक पर्दा होता है जो पेट को छाती से अलग करता है, और श्वास नली जहाँ से आहार नली होती है उसके बगल में ही श्वास नली होती है। उस श्वास नली के और डायफ्राम के स्पाज्म की वजह से, यानी ऐंठन की वजह से हिचकी पैदा होती है। अलग अलग दोषों के अनुसार हिचकी की अलग अलग वैरायटी होती है, लेकिन इसमें एक विशेष आवाज़ होती है श्वास के साथ। हिचकी का अब मैं आपको ट्रीटमेंट बताऊंगा। हिचकी में हम मयूरपुच्छ भस्म यानी मोर के पंखों की भस्म, मोर के पंखों को उपरों में जला करके उसकी भस्म तैयार की जाती है। उस मयूरपुच्छ भस्म को 0.125 ग्राम को शहद में मिला करके दिन में 4 बार रोगी को चटाते हैं तो हिचकी बंद हो जाती है। इसके अलावा इसमें एक सुकुमार घृत भी आता है, बना बनाया, सभी फार्मेसियाँ बनाती हैं। तो उसकी 1 चम्मच जो है 1 गिलास दूध में डाल करके रोगी को पिलाएं, हिचकी बंद हो जाएगी। एक इसमें एलादी बटी का विशेष रोल है। एलादी बटी इलायची से बनती है, छोटी इलायची पड़ती है उसमें, तो उसको मुंह में डाल करके रोगियों को चूसने के लिए देते हैं। अगर चूसने से हिचकी बंद ना हो तो उसको पीस करके शहद में मिला करके भी चटाया जा सकता है। अब इसमें क्या क्या परहेज रखना चाहिए हिचकी में। हिचकी वाले रोगी को ठंडी चीज़ें नहीं देनी चाहिए, जैसे दही है या उड़द की दाल है या चावल है, इस तरह की चीज़ ना दें। उसको परवल दे सकते हैं और आंवला दे सकते हैं और मूंग की दाल दे सकते हैं, कुल्थी का जूस दे सकते हैं। कुल्थी एक दाल होती है जो पहाड़ों में पैदा होती है ज़्यादातर। कुल्थी का सूप बना करके उसको 50 ml के बराबर सुबह शाम पिलवाते हैं रोगी को, तो हिचकी बंद हो जाती है। हिचकी वाले को विशेष करके रेस्ट करना चाहिए, ज़्यादा बोलना नहीं चाहिए और बैठना ही उसके लिए उचित होता है, क्योंकि लेटने पे फिर हिचकी आ जाएगी। उसको इस तरह से लिटाएं कि उसका सिर ऊंचा रहे, जिससे उसको हिचकी ना आए। अब कुछ फार्मेसियों ने भी इसकी दवाई बनानी शुरू कर दी है, जैसे वोमिटैब सिरप और वोमिटैब, ये चरक कंपनी बनाती है। और इसके अलावा वोमिनो टैबलेट जो है वो भी एक कंपनी बनाती है, और वोमिनो सिरप भी बनाती है। सिरप को 2-2 चम्मच की मात्रा में, गोली को 2-2 गोली पानी के साथ खिलाइए तो हिचकी बंद हो जाएगी। अगर किसी को 1-2 हिचकी आए तो उसको हम सामान्य रूप से लेते हैं, वह बीमारी नहीं है। लेकिन अगर किसी को लगातार हिचकी आए, कई घंटे तक आती रहें, ना रुकें, तो उसको हम सीरियस लेते हैं और उसके लिए फिर दवाई का अरेंजमेंट करते हैं। मैं आपको ये सलाह भी देना चाहता हूँ कि ये जितनी भी दवाएं हैं चिकित्सक के परामर्श के बिना प्रयोग ना करें। आयुर्वेदिक औषधियों की नई नई जानकारी के लिए आप मेरे चैनल तन की बात को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही। मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। आपके स्वास्थ्य की शुभकामनाओं सहित नमस्कार।